नमस्कार साथियों, मैं राकेश कुमार चंद्रा एक्यूपॉइंटेक चैनल में आपका स्वागत करता हूं। नमस्कार साथियों, मैं राकेश कुमार चंद्रा एक्यूपॉइंटेक चैनल में आपका स्वागत करता हूं। आजकल के वातावरण में जिधर देखो उधर लोग बीमार हो रहे हैं और बीमार भी ऐसे कि बहुत ही ज़्यादा परेशानी के साथ लोग अपने आप को बचाने का प्रयत्न कर रहे हैं। अस्पतालों में बहुत भीड़ है, जगह नहीं है। ऐसे में हमें अपने आप को स्वस्थ रहने की तरफ ध्यान देना होगा और इस पर हमने कई वीडियो बनाई जिसमें हमने अपनी इम्यूनिटी बढ़ाने के बारे में एक्यूप्रेशर के माध्यम से आपको समझाया। एक्यूप्रेशर में बिना किसी अतिरिक्त खर्च के, बिना दवाई के आप अपने आप को स्वस्थ रखने में भरपूर सहयोग कर सकते हैं। आप अपने समाज और परिवार को स्वस्थ रख सकते हैं। इसमें कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है क्योंकि इसमें कोई दवाई भी आपको नहीं दी जाती और जो आपकी इम्यूनिटी है वो अच्छी हो जाती है। दूसरा, जो संक्रमित हो चुके हैं या बीमार हैं वह भी अपनी दवाइयों के साथ साथ यदि इलाज करते हैं तो उनको इलाज के जो टाइमिंग है ठीक होने की वो कम हो जाती है और एक्यूप्रेशर बीमारियों को बहुत जल्दी ठीक होने में आपकी बहुत बड़ी सहायता करता है। तो यहाँ पर हमने जो हाथ का चित्र है उसमें दिखाया जा रहा है कि अंगूठे पर लंग्स मेरिडियन है और इस लंग्स मेरिडियन में 11 पॉइंट होते हैं। LU11 अंगूठे के पास, नाखून के पास, और इस प्रकार से LU1 ये हमारे कंधे के पास समाप्त होता है। तो अंगूठे में आप यहाँ से और कंधे के पास से किनारे किनारे पर देख रहे हैं, ये गोल गोल निशान बना रखे हैं हमने अंगूठे के पास से कलाई में। तो इन पर आप प्रतिदिन प्रेशर दें, एक एक मिनट एक एक बिंदु पर, और इस पर मसाज करें या मालिश करें। और हथेली पर भी आप पीले रंग से कई पॉइंट देख पा रहे हैं, तो इन पर भी लंग्स के करस्पोंडेंस पर आप मसाज करें 1 से 3 मिनट, और कलाई में भी चारों ओर मसाज करें। तो इससे आपकी इम्यूनिटी बेहतर होगी और लंग्स की पावर, क्षमता बढ़ेगी, लंग्स मजबूत होंगे तो बीमारी दूर रहेगी। और हथेली में ये 3 बिंदु दिखा रखे हैं हमने, इन पर भी प्रतिदिन प्रेशर दें और 1 से 2 मिनट एक बिंदु पर प्रेशर दें अंगूठे से। तो ये आप दिन में 3, 4, 5 बार कर सकते हैं। तो इससे ऑक्सीजन का लेवल भी बढ़ेगा और हमारी सांस की बीमारियों में भी लाभ पहुंचेगा और लंग्स मजबूत रहेंगे। आप अपने हाथों में ये दोनों अंगूठे और दोनों स्मॉल फिंगर में सभी जॉइंट्स पर, इन जॉइंट्स के चारों तरफ कलर लगाएं, स्केच पेन से काला कलर, और ये काला कलर की पट्टी चारों तरफ हर जॉइंट के लगाएं, स्मॉल फिंगर और दोनों थंब में। तो ये थंब में दोनों जॉइंट और स्मॉल फिंगर के तीनों जॉइंट पर आप ये कलर लगाकर अपने आप को, अपने बच्चों को सुरक्षित रख सकते हैं। या फिर इस पर आप रात में मेथी पट्टी भी बांध सकते हैं, क्योंकि कलर दिन में काम करते हैं और रात में मेथी पट्टी आप बांध कर अच्छा उपचार कर सकते हैं। और स्मॉल फिंगर में लंग्स, लार्ज इंटेस्टाइन, ये राइट स्मॉल फिंगर में होती है, और लेफ़्ट स्मॉल फिंगर में हार्ट और स्मॉल इंटेस्टाइन होती है, स्मॉल इंटेस्टाइन। तो इस पर आप ये उपचार कर सकते हैं और सांस से संबंधित, हार्ट से संबंधित प्रॉब्लम में अच्छा लाभ प्राप्त कर सकते हैं। आज ये आप देख रहे हैं यहाँ पर चित्र में
इंडेक्स फिंगर और स्मॉल फिंगर, दोनों हाथों में स्मॉल फिंगर और इंडेक्स फिंगर के सभी जॉइंट्स पर आप कलर के द्वारा उपचार कर सकते हैं। यहाँ पर स्केच पेन से आपको लेने हैं ब्लैक, ग्रीन और लाइट ब्लू कलर। इन 3 स्केच पेन को रखें आप और इनका प्रयोग आप यहाँ पर सीखेंगे और करेंगे। ये ट्रीटमेंट कोल्ड, कफ, फीवर और जनरल इन्फेक्शन के लिए यहाँ पर दिया जा रहा है। ब्लैक कलर आप लगाएंगे इंडेक्स फिंगर में, दोनों में, और ये अराउंड द जॉइंट आप ब्लैक कलर लगाएं तो ये इन्फेक्शन को ठीक करता है। आयुर्वेदिक एक्यूप्रेशर के अनुसार हमारे हाथ के इंडेक्स फिंगर, लेफ़्ट इंडेक्स फिंगर के वात जॉइंट पर गॉल ब्लैडर का जॉइंट होता है और उसके नीचे पित्त जॉइंट पर ये ग्रीन कलर लगा रहे हैं हम यहाँ पर। ये फीवर के लिए, यानी कि किसी को फीवर आ जाता है इन्फेक्शन के साथ साथ, तो उसके लिए ये ग्रीन कलर फीवर को कम करेगा। और ये दोनों हाथों में लगाना है आपको अराउंड द पित्त जॉइंट। इसी प्रकार से इंडेक्स फिंगर में और स्मॉल फिंगर में अराउंड द कफ जॉइंट, यहाँ पर लाइट ब्लू कलर लगाना है। ये कोल्ड और कफ के लिए है। तो कफ की समस्या है या कोल्ड की समस्या है, उसके लिए आप दोनों हाथों की स्मॉल फिंगर और इंडेक्स फिंगर के कफ जॉइंट पर ये चारों ओर हल्के लाइट ब्लू कलर से ये चारों तरफ पट्टी लगा देंगे। तो इससे आप होने वाली परेशानियों में लाभ की ओर अग्रसर हो सकते हैं। तो ये ट्रीटमेंट कलर ट्रीटमेंट है और कलर से हमारा शरीर प्रभावित होता है। जो कलर आपको अच्छे लगते हैं, ज़रूरी नहीं कि वह कलर सभी को अच्छे लगें, इसलिए सब अपनी अपनी पसंद के कपड़े अलग अलग रंग के पहनना चाहते हैं, क्योंकि कलर का हमारे शरीर पर बहुत अच्छा प्रभाव पड़ता है। जिस कलर की एनर्जी की कमी होती है वही कलर उस व्यक्ति को पसंद आता है, और कई बार जब उस कलर की पूर्ति हो जाती तो उसको दूसरा कलर यदि पसंद आता है तो ये उसके शरीर की मांग है। तो इस प्रकार से यहाँ पर आप कलर थेरेपी के माध्यम से आप इलाज कर सकते हैं और ये दोनों हाथों में कर सकते हैं। यह उपचार आप प्रतिदिन करें और इस उपचार को हमारे एस्पत संस्थान के एक्यूप्रेशर के महागुरु आदरणीय JP अग्रवाल सर के द्वारा जन सेवा हेतु प्रदान किया गया, और उनके बताए हुए मार्ग पर चलकर हम इस विधा को आगे बढ़ाएंगे और बढ़ा रहे हैं। इसलिए हमने वीडियो के रूप में आप तक पहुंचाने का प्रयास किया है। और आदरणीय खेमका सर, उनका भी यही लक्ष्य था कि ये विधा जन जन तक पहुँचे, गरीब लोगों तक पहुँचे, और इसमें ना के बराबर खर्च में आप अपना इलाज बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के कर सकते हैं। किसी को कलर लगाने से असहज महसूस होता हो तो वो कलर को हटा दे, और कलर ये 8 से 12 घंटे लगा सकते हैं आप दिन में, और रात में लगाने हो तो मेथी दाना लगा सकते हैं इन स्थानों पर। तो ये कलर बहुत अच्छा ट्रीटमेंट करते हैं। तो आप प्रतिदिन ये कलर लगाएं। आज की वीडियो में ये आपको बताया गया, और यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप दूसरे लोगों तक, अपने मिलने वालों तक इसको पहुंचाएं, और जो अस्पताल जाने तक असमर्थ हैं और गांव में हैं तो उन तक भी ये ट्रीटमेंट पहुंचाएं। और इससे पहले भी अपनी वीडियो आ चुकी हैं जिनका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिए जा रहे हैं, वहां से आप सभी वीडियो देख सकते हैं और अपना इलाज खुद का स्वयं कर सकते हैं। और ये कलर और सीट के माध्यम से आप इलाज कर सकते हैं। तो जन सेवा में ये आप अपना कदम बढ़ाएं और वीडियो को सभी लोगों तक पहुंचाकर उनको रोगों से मुक्ति दिलाएं, उनके दुख दर्द को कम करें। यही आपकी एक सच्ची सेवा होगी। तो आज की वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो में एक बार फिर, तब तक के लिए नमस्कार।
आपका प्रश्न इसके अंतर्गत इस बार फरीदाबाद हरियाणा से हमारे एक सब्सक्राइबर श्रीमती रीता गुप्ता, उन्होंने पूछा है कि ये ब्लैक कलर इन्फेक्शन को कैसे ट्रीटमेंट करता है। तो आपको बताते हैं, आयुर्वेदिक एक्यूप्रेशर के अंतर्गत डार्क अंधकार तम क्या है और इसका नंबर तम का क्या है 0, और सोल यानी कि आत्मा प्रकाश लाइट, इसका अंक 9 होता है। तो हमने एक वीडियो बनाई थी अभी 0 टोन 9 सीडेट, इससे क्या होगा और ये किसको मार सकता है। इसके अतिरिक्त 0 डार्कनेस अंधेरा है और 0 ही उत्पत्ति का कारण बनता है और 0 से ही अंत भी हो सकता है। 0 अंधकार है, यानी कि जब 0 पर आयुर्वेदिक एक्यूप्रेशर के अनुसार इसको टोन करने के लिए ब्लैक कलर लगाया जाता है, तो यह अंधकार को और ज़्यादा बढ़ा देता है। ज़्यादा अंधकार हो जाने पर वहाँ पर जीवन कम हो जाता है, क्योंकि हम भी अंधकार में अगर रहेंगे तो हमारी जो जीवन की चलने की प्रक्रिया है उसमें कमी आती रहेगी। और दूसरी तरफ हम प्रकाश यानी कि सोल आत्मा या लाइट, जब इसको कम करते हैं यानी कि प्रकाश को कम करेंगे, तो इसके करने से ये 9 नंबर आत्मा का होता है यानी कि प्रकाश का। जब हम 9 नंबर को ब्लैक कलर लगाते हैं सीडेट करने के लिए, तो 9 नंबर क्या है, प्रकाश है, और इसको हम कम कर रहे हैं। तो 9 नंबर का जो सीडेशन कलर है वह ब्लैक है, और जब हम यहाँ पर ब्लैक कलर लगाएंगे तो ये आत्मा हमारी घटना शुरू हो जाएगी और इसकी एनर्जी कम होना शुरू हो जाएगी। तो ऐसा करने से जो भी इन्फेक्शन या वायरस है उसकी आत्मा जब हम कम कर देंगे तो वो मरने की तरफ जाना शुरू कर देगा, और उधर अंधकार पैदा कर दिया है उसमें भी उसका जीवन नष्ट होना शुरू हो जाएगा। तो 0 टोन अंधकार को टोन करेंगे और 9 प्रकाश इसको भी कम कर देंगे, तो प्रकाश के कम होने से यानी कि आत्मा को हम सीडेट कर रहे हैं, तो इससे उस जर्म्स बैक्टीरिया या वायरस की आत्मा मरने की तरफ जाती रहेगी। तो इस प्रकार से 0 टोन 9 सीडेट किया जाता है। और TCM के अंतर्गत डार्कनेस और लाइटनेस के 2 पॉइंट होते हैं। डार्कनेस को सोर्स पॉइंट कहते हैं और इसको भी टोन करने के लिए ब्लैक कलर लगाया जाता है, और लाइटनेस को सीडेट करने के लिए ब्लैक कलर लगाना पड़ता है, जिसको हमारी कलर थेरेपी TCM कलर थेरेपी क्लास में आपको बताया गया। तो आशा है आपको अपने प्रश्न का उत्तर मिल गया होगा। यदि आप सहमत हैं और आपकी समझ में आ गया है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। आप भी अपना प्रश्न पूछ सकते हैं और आप चाहें तो अपना फ़ोटो भी भेज सकते हैं। हम उसको इस वीडियो में आपके फ़ोटो और नाम के साथ उसका प्रश्न का आंसर देंगे। तो कैसा लगा आपको यह वीडियो? क्या आपको यह वीडियो वाकई अच्छा लगा, या लगता है कि यह वीडियो आपके साथ साथ आपके उन फैमिली मेंबर्स
फ्रेंड्स को भी हेल्प कर सकता है जो इस बीमारी से पीड़ित है, तो उनको यह हेल्प आउट कर सकता है। तो आप अपने व्हाट्सएप पर जाइए और इस वीडियो का लिंक अपने फ्रेंड्स और मिलने वालों के साथ शेयर करिए। शेयर करने से जीवन में भी खुशहाली आएगी और वह आपको थैंक्स बोलेगा, और इससे मेरा यह एक छोटा सा मैसेज तमाम जरूरी लोगों तक पहुंच जाएगा। कैसा लगा यह वीडियो मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपको अच्छा लगा या कोई डाउट्स है तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, या आपका कोई भी सवाल है तो जरूर लिखिएगा। अच्छा लगा तो शेयर करिए और लाइक करना मत भूलिए, जिससे मेरा मोटिवेशन बना रहे। नए हो तो सब्सक्राइब करिए और पुराने हैं तो लाइक, शेयर और कमेंट करिए। आज की वीडियो में इतना ही, और एक बार फिर नई वीडियो के साथ फिर वापस आपके सामने आते हैं। तब तक के लिए नमस्कार।